नमस्कार दोस्तों, फिर से मैं आप लोग के बीच एक वीडियो लेकर के आया हूँ जिसमें मैं आज एक रेमेडी के बारे में बताऊंगा जो कि आयुर्वेदिक रेमेडी है। और वो पुराने से पुराने खांसी जुकाम और अस्थमा दमा दमा जिसको बहुत पुराना खांसी है, हॉपिन कफ, कुकुर खांसी जिसको बोलते हैं, जिसमें कि चेस्ट में पेन होता है खांसने के बाद, और बहुत बहुत दिन से सर्दी और खांसी रहता है, अस्थमा सांस फूलना, जिसको बहुत पुरानी पुरानी बीमारी टीबी जैसे ट्यूबरकुलोसिस वगैरह जैसा है, या कफ का बहुत ज़्यादा समस्या रहना, गला में खराश रहना, और चेस्ट में पेन, खांसी की वजह से चेस्ट में पेन रहना, गला में कुटकुटी के तरह जो है, जैसे गला में खिचखिचाहट रहता है उस तरह से खिचखिचाहट रहना, तो वो सब में बहुत ज़्यादा लाभदायक ये रेमेडी होने वाला है। और ये जो है आयुर्वेदिक रेमेडी है और बहुत ही अच्छी। मैं आप लोग को अभी किस तरह से उसको तैयार करते हैं वो मैं आप लोग को पूरा प्रोसेस में दिखाऊंगा और उस मेडिसिन को मैं दिखाऊंगा। तो बहुत ही अच्छी रेमेडी है, बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक मेडिसिन है वो दोस्तों। मैंने खुद उसका यूज किया है, उसके बाद मैं आप लोग को उसके बारे में बता रहा हूँ, उसका मैं रिव्यू कर रहा हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि ये है डाबर का, जो है डाबर का आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, डाबर का सीतोपलादी, डाबर का सीतोपलादी चूर्ण देख सकते हैं। ये जो है डाबर का सीतोपलादी चूर्ण है। और उसके साथ में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसके साथ में मैं लिया हूँ डाबर का ही हनी। ठीक, ये जो है डाबर का हनी है। अब मैं आप लोग को किस तरह से इसको तैयार करना है वो मैं आप लोग को बताऊंगा। तो चलते हैं दोस्तों, मैं तैयार करके आप लोग को लाइव दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये है डाबर का सीतोपलादी चूर्ण, और इसका जो प्राइस है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो 128 रुपीज़, 128 रुपया जो है इसका मार्केटिंग प्राइस है दोस्तों। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है खांसी से दे राहत, और ये आयुर्वेदिक है दोस्तों। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट आयुर्वेदा कंपनी डाबर, बहुत ही अच्छी कंपनी है दोस्तों। और ये जो है सीतोपलादी चूर्ण डाबर, और आपको एक और जो कंपनी है हमदर्द, वो भी बहुत अच्छा मतलब सीतोपलादी चूर्ण बनाती है, वो भी बहुत अच्छी कंपनी है और वो भी सीतोपलादी चूर्ण को बनाती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। और फिर यहाँ पे है डाबर का ही हनी, देख सकते हैं डाबर का ही ये हनी है। आप कोई भी ले सकते हो, पतंजलि का या कोई भी अदर कंपनी का। और इसका जो एमआरपी है दोस्तों देख सकते हैं 110 रुपये का ये जो है मार्केट में आ रहा है। अब दोस्तों, रेमेडी को तैयार कैसे करना है खांसी के लिए, जिसको पुरानी से पुरानी खांसी है, दमा है, बहुत दिनों से खांसी है, खांसी की वजह से चेस्ट में पेन होता है, बहुत ज़्यादा कफ है, गले में खराश रहता है, गले में कुटकुटी रहता है, गले में दर्द रहता है, इचिंग रहता है, हर एक तरह के एलर्जी वाले पेशेंट के लिए। और इम्यूनिटी भी बूस्ट करता है दोस्तों। ये जो मेडिसिन है ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करने का काम करता है और बहुत ही अच्छा मेडिसिन है, मतलब एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है दोस्तों ये। अब मैं आप लोग को रेमेडी बना के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, इस सीतोपलादी चूर्ण जो है मैं इसको यूज करता हूँ दोस्तों, देख सकते हैं ये आपको देख सकते हैं चूर्ण की तरह है। मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं, ये चूर्ण की तरह है, देख सकते हैं इस तरह से चूर्ण के जैसा है। उसके बाद आप इसको जो है करीब 2 टीस्पून के आसपास इसमें आप ले सकते हैं इसको, थोड़ा सा और इस तरह से। इस तरह से आप इसको लेने के बाद आप इसमें हनी डालें, हनी को इसमें मिक्स करना है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, हनी है, प्योर हनी है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का हनी होता है दोस्तों। तो इसमें हनी डालना है हल्का सा,
हल्की सी हनी डालना है दोस्तों, इस तरह से। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके मैं दिखा दे रहा हूँ। देख सकते हैं इस तरह से आपको अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद ये आपको च्यवनप्राश जो होता है दोस्तों, जस्ट लाइक उस तरह से ये बन जाएगा। आप इसको फिंगर से भी मिला सकते हैं, अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप इसको फिंगर से ही मिलाइए। फिंगर को पहले आप अच्छे से वॉश कर लीजिए हैंड वॉश से, उसके बाद आप जो है हैंड को वॉश करके उसके बाद फिर आप इसको फिंगर से मिलाइए। आप इसको जब इस तरह से मिलाइएगा तो ये जो है आपको एक च्यवनप्राश जो आप लोग खाते हैं उसके तरह ये जो है बन जाएगा। देख सकते हैं च्यवनप्राश की तरह ये तैयार हो गया दोस्तों। थोड़ा सा और इसको अच्छे से मिला लेना है। अच्छे से मिलाने के बाद इसको हल्का हल्का करके दोस्तों खाना रहता है। ऐसा नहीं कि आप एक बार में पूरा खा लें, ऐसा नहीं, हल्का हल्का करके खाइए। और आपको खाते ही दोस्तों कितना भी ज़्यादा खांसी हो, कितना भी ज़्यादा आपको कफ का प्रॉब्लम हो, आप फर्स्ट टाइम में जैसे आप लीजिएगा इसको, जैसे फर्स्ट टाइम में आप खाना स्टार्ट कीजिएगा, जैसे खाइएगा, आपको देखने को मिलेगा कि 10 मिनट के अंदर वो कफ और वो खांसी कहाँ गया आप वो सोच नहीं सकोगे। इतना बेस्ट ये जो है मैं आप लोग को जो बता रहा हूँ, इतना बेस्ट रेमेडी, इतना बेस्ट आयुर्वेदिक ये मेडिसिन है कि आप बिलीव नहीं कर पाओगे और आप कहते रह जाओगे कि सर ये क्या चीज़ है। आप एक बार ज़रूर, जो भी खांसी से परेशान है, अस्थमा से, अस्थमा वाले पेशेंट हो, और जो जिनको बराबर सर्दी रहता है, स्नोफिलिया है, एलर्जी है, किसी भी तरह का एलर्जी है, जिनको बराबर खांसी सर्दी रहता है, जो परेशान है खांसी सर्दी से, जिनको हॉपिंग कफ है, कुकुर खांसी जिसको बोलते हैं, जिसका दम फूलता है और जिसको बराबर खांसी होते रहता है, वो अगर इस चीज़ को 1 मंथ तक रेगुलर खा ले, आयुर्वेद है, तो उसको वो जड़ से ठीक कर सकता है। इसमें इतना पावर है दोस्तों, बहुत ही अच्छी ये जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, ये एक टेस्टेड, मैं खुद अपने हाथों से इसको टेस्ट करके मैं खुद अपने आप पे आजमा करके मैंने देखा है, उसके बाद मैं आप लोग को इसके बारे में बता रहा हूँ, रिव्यू कर रहा हूँ। देख सकते हैं इस तरह से ये पेस्ट बन जाएगा। तो आपको लेना है डाबर का हनी, देन आपको लेना है डाबर का सीतोपलादी चूर्ण, जो कि आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएगा, जो मैंने प्राइस दिखाया आपको 128 रुपीज़ में। उसके बाद आपको दोनों को मिक्स कर लेना है। और आपको जैसे आप ये चम्मच से, तो आपको स्पून से थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप अपने जो है ये फिंगर टिप्स है, आप इसको अच्छे से वॉश कर लें। उसके बाद इस तरह से इस फिंगर पे आप ले लें, इस तरह से हल्की हल्की, और उसको जो है इसको इस तरह से आप यूज करें, इस तरह से ले करके हल्की हल्की करके लेते जाइए। और मैं गारंटी देता हूं दोस्तों, 10 मिनट इसको आप यूज़ करने के बाद, 10 मिनट के बाद आप कितना भी खांसी से परेशान हो, आपको कितना भी खांसी हो, कितना भी कफ हो, आप 10 मिनट के बाद आपको रिलीफ मिल जाएगा 10 मिनट के अंदर। अगर आप इसको कंटिन्यू 1 मंथ करते हैं तो आपको खांसी जिसको भी स्नोफिलिया का प्रॉब्लम है, बराबर खांसी रहता है, एलर्जी है, वो आपका जड़ से ठीक हो जाएगा। इतनी अच्छी रेमेडी है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। फिर मैं आप लोग से अगले वीडियो में मिलूंगा और उसमें कुछ नया मैं आप लोग को सिखाऊंगा, नई मेडिसिन, नई आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में मैं जानकारी दूंगा। तो अभी के लिए इतना ही।